हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो में मैं 7 kg बेकर मशीन को रिपेयर करना सिखाऊंगा और ये भी सिखाऊंगा कि एक बार मशीन को चलाने के बाद आपको कैसे पता चलेगा कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो ये वीडियो में सबसे पहले देखिए मशीन को चला लेता हूँ मैं। ओके, यहाँ पे देखिए साउंड आ रहा है, आवाज़ आ रहा है, हमरिंग तो थोड़ा बहुत हो रहा है लेकिन आवाज़ आ रहा है। तो ये आपको जानकारी होना चाहिए कि थोड़ा मशीन को चलाने के बाद साउंड कहाँ पे आ रहा है। तो ये आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा मशीन को चलाने के, जब चलाते हो तब पता चल जाता है इसमें साउंड कहाँ पे आ रहा है। जैसे कि मैं यहाँ पे चलाया तो मुझे लगा कि इसके अंदर जो मोटर है उसमें साउंड है। तो इसीलिए हमको क्या करना है, तो आर्मेचर के तरफ जो रहता है मोटर को हमको खोलना है। यहाँ पे ग्रीस कैप में खोल लेता हूँ और यहाँ से हमको कनेक्टिंग रॉड का भी अगर कोई दिक्कत होगा कनेक्टिंग रॉड में वो भी पता चल जाता है। अगर कनेक्टिंग रॉड बेरिंग टूट जाए, बेरिंग वाला होगा तो टूट जाएगा, तो भी कनेक्टिंग रॉड का साउंड भी आ जाता है। लेकिन इसमें आर्मेचर में जो बेरिंग लगता है उसी का साउंड है। तो इसलिए मैं डायरेक्ट मोटर के साइड खोल लिया और यहाँ पे आप देख सकते हो मोटर के साइड मैं खोल रहा हूँ यहाँ से। और यहाँ पे कार्बन होल्डर में जो कार्बन कैप लगता है कार्बन को खोल लेता हूँ यहाँ पे। तो इसमें यूज़ किया गया हर स्पेयर पार्ट्स आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा। वेबसाइट का लिंक आपको ऊपर में आई बटन में शो कर रहा होगा, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शो कर रहा होगा, तो वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। ओके, यहाँ पे देखिए मैं जितने भी स्क्रू है इसमें खोल लेता हूँ। तो ऑर्डर करने के बाद आपके इंडिया के हर एरिया में ये पार्सल हो जाएगा, कोई इशू नहीं होगा। तो लेकिन दोस्तों पेमेंट पहले करना पड़ेगा, 100% पार्सल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे मैं उसका स्क्रू खोल लेता हूँ। तो दोस्तों ज़्यादा साउंड नहीं आ रहा है, मतलब कभी कभी थोड़ा थोड़ा अगर इसमें प्रेशर पड़ेगा तो ज़्यादा होगा, लेकिन मशीन तो घूम रहा है लेकिन थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा है। तो प्रॉब्लम कहाँ पे मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ से दो पेचकस लेकर आप उस थोड़ा खींच लीजिए, प्रेस कर लीजिए, ये निकल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो मैं कर रहा हूँ। आप पीट के भी निकाल सकते हो, ऊपर से पीटोगे तो भी निकल जाएगा। और ये पूरा आसान सा तरीका रहता है। ओके, और यहाँ पे मुझे प्रॉब्लम दिख चुका है। और यहाँ पे देखिए ये जो कॉयल है, कॉयल में आर्मेचर टॉर्च हो रहा है, मतलब आर्मेचर का इधर ऊपर वाला बेरिंग नहीं तो नीचे वाला बेरिंग। लेकिन दोस्तों यहाँ पे नीचे वाला बेरिंग टूटा है क्योंकि नीचे से ये टॉर्च हो रहा है कॉयल से, और यहाँ पे स्पॉट भी हो चुका है यहाँ पे देखिए। और यहाँ से ये देखिए 608 का जो बेरिंग है वो टूट गया है, तो इसके वजह से नीचे से ये टॉर्च हुआ है। तो मैं देखिए आर्मेचर का बेरिंग में टॉर्च नहीं किया, लेकिन मुझे पता चल गया है इसमें बेरिंग का ही प्रॉब्लम था और ओनली बेरिंग टूटा है, नीचे वाला बेरिंग, तो इसके वजह से ये साउंड आ रहा है। ओके, ये देखिए ऊपर वाला बेरिंग बिल्कुल सही है, नीचे वाला बेरिंग खराब है। मैं आपको अभी खोल के दिखाऊंगा। ये देखिए पूरा नीचे से पूरा टॉर्च हुआ है। तो अभी दोस्तों पुलर से नीचे वाला बेरिंग जो 608 का रहता है आर्मेचर में, तो उसको खोल लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ तो ये ख़राब है या नहीं है। तो यहाँ से हम खोल लेंगे। ये पुलर भी चाहिए दोस्तों, मेरे वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, तो जाके परचेस कीजिए। तो जितना भी आपको छोटा से छोटा ऑर्डर आप कर सकते हो। 58-59 रुपीज़ आपको शिपिंग कॉस्ट लगेगा, और जितने भी स्पेयर है वो आपका रेट है जो भी है। लेकिन 100 रुपये का भी ऑर्डर है तो भी पार्सल हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं, ऑल इंडिया में पार्सल हो जाएगा। और यहाँ से मैं ये बेरिंग को खोल लेता हूँ और ये देखिए, और ये बेरिंग टूट गया है। ओके, ये बेरिंग टूट गया है तो इसके वजह से ये दिक्कत हो रहा है। तो अभी हमको दोस्तों इसमें एक ही बेरिंग चेंज करना है, और 608 का बेरिंग, 608 का बेरिंग हम लगा लेंगे। और यहाँ पे देखिए 608 का बेरिंग एससीएस का मैं लगा रहा हूँ। आप अगर उससे भी हैवी है तो ज़रूर यूज़ कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अभी मेरे पास एससीएस का ओरिजिनल बेरिंग है, तो मैं ओरिजिनल बेरिंग यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो आपको भी पता होगा एचसीएस में डुप्लीकेट आता है और ओरिजिनल भी आता है। ये ओरिजिनल बेरिंग बहुत हैवी क्वालिटी अच्छा रहता है, तो यूज़ कीजिए ज़रूर। तो बोस का भी मिल जाएगा, वेबसाइट में आप चेक कर सकते हो। ओके, यहाँ पे बेरिंग को पीटने का तरीका ऐसे है। बेरिंग पीटने का तरीका अगर आपको मालूम नहीं है तो ज़रूर उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, अगर कमेंट करोगे तो कमेंट कीजिएगा। बेरिंग कैसे हम आर्मेचर में पीटते हैं, बहुत सारा प्रोसेस रहता है, कैसे आप परफेक्ट तरीके में आपको बताऊंगा। कमेंट करोगी, वीडियो को लाइक करोगी तो ज़रूर मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊँगा। यहाँ से देखिए
आर्मेचर को अंदर घुसा रहे हैं। तो इस तरह का वीडियो देखना है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप हमारे चैनल में नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए इस टाइप का वीडियो आगे देखने के लिए। तो यहाँ पे हम थोड़ा प्रेस करेंगे, यहाँ पे नहीं, थोड़ा नहीं घुस रहा है तो थोड़ा दोबारा निकल के फिर प्रेस करेंगे तो ये आसानी से अंदर चला जाएगा। ओके, ये रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों हम कार्बन लगाएंगे, यहाँ से भी आप टेस्ट कर सकते हो विदाउट लोड में, कोई इशू नहीं होगा, परफेक्ट तरीक़े से काम करेगा। ज़्यादा समय के लिए टेस्ट नहीं कर पाओगे, थोड़ा 1-2 सेकंड के लिए आप यूज चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए मैं कार्बन लगा रहा हूँ, दोनों कार्बन यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ, लगा के आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। ओके, दोनों कार्बन यहाँ पे मैं लगा चुका हूँ। अभी मैं टेस्ट कर रहा हूँ। ओके, ये सब टेस्ट करना चाहिए, क्योंकि कभी कभी और भी कोई दिक्कत हो सकता है, या फिर कुछ भी अगर आपके माइंड में डाउट है तो आप इसको ऐसे चेक कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों अभी हम लोड देंगे, लोड से पहले मैं हमेशा हर वीडियो में बताया हूँ, अगर आपको कुछ डाउट लग रहा है कि शायद ये हो सकता है ऊपर वाला बेरिंग टूट सकता है, नहीं तो उसका जो गियर हाउसिंग वो जो पोजीशन वो खा सकता है, तो आप ऐसे विदाउट लोड में चला सकते हो। विदाउट लोड में चलाने के बाद आपको साउंड से ही पता चल जाएगा इसमें दिक्कत क्या है और कोई दिक्कत है या नहीं है। अभी दोस्तों मैं आइडियल का ग्रीस यूज कर रहा हूँ, क्योंकि ये हैमरिंग मशीन में स्पेशल ग्रीस लगता है, लोकल ग्रीस लगाओगे तो काम नहीं करेगा परफेक्टली काम नहीं करेगा। तो इसके वजह से मैं हमेशा हर वीडियो में मैं आइडियल का ग्रीस यूज़ करता हूँ, 2 साल से मैं यूज़ कर रहा हूँ, कोई भी कंप्लेन नहीं है। आप बहुत लोगों ने ऑर्डर करते हैं, पार्सल भी जाता है, जिसने लिए मेरे से पार्सल नीचे कमेंट करके बताइए। अगर आपको चाहिए पार्सल तो जाइए वेबसाइट में चेक कीजिए, सबसे ऊपर आपको ग्रीस मिल जाएगा। तो यहाँ से फिटिंग करने के बाद यहाँ पे हम क्या करते हैं, 4 स्क्रू यहाँ पे लगा लेंगे, लगा के मोटर को फिक्स कर लेंगे, फिर हम चला के आपको दिखाएंगे कि और कोई दिक्कत है या नहीं है। पहले मैं आपको बताया था कि इसमें हैमरिंग थोड़ा बहुत हो रहा है, सही से हो रहा है, उसको भी चेक करेंगे। ओके, अभी हम उसका स्क्रू टाइट कर लेंगे तो ये रेडी हो जाएगा चलने के लिए। तो दोस्तों एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो आपसे एक ही विनती है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फ्री में होता है सब्सक्राइब, आप ज़रूर कर दीजिएगा। हमारा टारगेट 1 लाख का है, तो अभी 30,000 के आसपास हुआ है सब्सक्राइबर हमारा, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ से हम उसका स्क्रू टाइट कर लेंगे, ऊपर वाला हैंडल का स्क्रू। तो यहाँ से दोनों स्क्रू को टाइट कर लेंगे। तो अगर आपको मोटर खोलना है तो ये आपको हैंडल वाला स्क्रू खोलना पड़ेगा, नहीं तो आप निकालने में तो कोई दिक्कत करेगा, आपको सब कुछ खोलना पड़ेगा फिर। ओके, अभी हम मशीन को चला लेंगे। ओके, इतना परफेक्टली हैमरिंग नहीं हो रहा है, तो इसके वजह से हमको क्या करना है, हैमरिंग चेक करेंगे। तो हैमरिंग चेक करेंगे, ग्रीसिंग कैसे करेंगे यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपके सामने जो 4 ठो एलेंकी लगता है, अगर आपके मशीन में हैमरिंग हो रहा है, थोड़ा बहुत हो रहा है, आप कैसे उसको इम्प्रूव करोगे तो ये वीडियो में आपको पता चलने वाला है। तो सबसे पहले 4 ठो एलेंकी खोल लीजिए, जैसे कि मैं यहाँ पे खोल रहा हूँ। यहाँ से मैं 4 ठो एलेंकी खोल चुका हूँ। ओके, ये देखिए 4 ठो एलेंकी मैं खोल लिया, और अभी उसको खींच के निकाल लीजिए। और यहाँ से आपको ग्रीस भरना है, और ग्रीस भरने से पहले आपको दोनों चीज़ की ज़रूर ध्यान देना चाहिए कि दोनों साइड में आपको एक स्ट्राइकर मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे एक स्ट्राइकर है और यहाँ इसके अंदर स्ट्राइकर पिन है, और ये स्ट्राइकर पिन हमेशा फ्री रहना चाहिए, जाम नहीं होना चाहिए। अगर वो टाइट हो जाएगा, जाम हो जाएगा, तो ये हैमरिंग नहीं होगा। इसके अंदर ग्रीस नहीं भरना चाहिए। आप अगर यहाँ पे ग्रीस दे के फिर यहाँ पे देखिए मैं ऑयल लिया, यहाँ पे ग्रीस मत दीजिएगा। स्ट्राइकर में थोड़ा बहुत आप ग्रीस दे सकते हो, थोड़ा बहुत ऊपर में लगा सकते हो, लेकिन इसके अंदर ग्रीस मत भरिए तो दिक्कत होगा। यहाँ पे देखिए दूसरा प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकता है कि आपका जो स्ट्राइकर और पिस्टन दोनों रहता है उसमें
ओरिंग का दिक्कत हो सकता है। अगर आपको ओरिंग भी चाहिए तो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा ऑनलाइन स्टोर का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर परचेज कर सकते हो। अच्छा क्वालिटी का ओरिंग होना चाहिए, आप डुप्लीकेट ओरिंग यूज करोगे तो हैमरिंग नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए ओरिंग इसमें बिल्कुल सही सलामत है। अगर आपका मशीन में ओरिंग खराब है तो जरूर जाइए वेबसाइट में चेक कीजिए, नहीं तो साइड में दिए गए नंबर से मुझे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। वेबसाइट आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो, technicalshytham.co.in। यहाँ पे देखिए पिस्टन का ओरिंग ये भी सही है। ओके, ये भी पिस्टन का ओरिंग बिल्कुल सही है। ओरिंग कैसे आपको कैसे पता चलेगा वो ख़राब है या नहीं ख़राब है, उसके बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके बताइए, मैं ज़रूर उसके ऊपर वीडियो लाऊंगा। कमेंट करने के बाद मैं ज़रूर लाऊंगा, और सब्सक्राइब करके आप लाइक भी कर दीजिएगा। और यहाँ पे मैं दोबारा फिटिंग कर रहा हूँ। ओके, पिस्टन जो कनेक्टिंग रॉड रहता है पिस्टन में लगता है, वो किसी भी तरह आप घुमा के लगा सकते हो, इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन 11 केजी में थोड़ा ऊपर नीचे होता है, तो आप अगर जानकारी है तो पता आपको होगा, लेकिन 5 केजी में ऐसा कोई चीज़ नहीं है। तो अभी दोस्तों यहाँ पे मैं थोड़ा ग्रीस लगा चुका हूँ। 7 केजी है तो थोड़ा ज़्यादा लगता है, 5 केजी में थोड़ा कम लगता है। और यहाँ से स्ट्राइकर सबसे पहले दीजिए। देखिए स्ट्राइकर देने से पहले मैं ग्रीस नहीं भरा हूँ, स्ट्राइकर देने के बाद यहाँ पर मैं ग्रीस भरा हूँ। तो ये इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप उसके स्ट्राइकर पहले आप ग्रीस भर दोगे तो दिक्कत होने वाला है, हमारे नहीं होगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, स्ट्राइकर देने के बाद यहाँ पे ग्रीस भर रहा हूँ। लगभग ये दोस्तों 80 से 90 ग्राम ग्रीस इसके अंदर भरना है आपको। ओके, ये हो गया। ग्रीस में भर चुका हूँ, तो ग्रीस को हम साइड में लगते हैं। बहुत महंगा ग्रीस है तो मैं ज़्यादा वेस्ट नहीं करता हूँ। और अभी दोस्तों इसमें लगाएंगे हम पिस्टन। ऐसे आप उसका कभी कभी पिस्टन से पिस्टन पिन निकल जाता है, तो इसके वजह से ये अंदर नहीं घुसता है। तो ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा, पिस्टन पिन जो कनेक्ट करता है कनेक्टिंग रॉड को, तो इसको थोड़ा प्रेस करके रखिए, अंदर घुसा के रखिए, फिर ये अंदर से चला जाएगा, कोई इशू नहीं आएगा। अभी टाइट कर लेते हैं स्क्रू। ओके, तो यहाँ पे टाइट हो चुका है। तो यहाँ पे आपको गियर हाउसिंग में मैं हमेशा बताया हूँ कि ज़्यादा ग्रीस मत दीजिएगा, जितना मैं यहाँ पे दे रहा हूँ उतना दे दीजिएगा, ये चलेगा। ज़्यादा भरोगी तो हमरिंग नहीं होने वाला है। तो हमरिंग तो नहीं होगा, टूट सकता है आपका उसका गियर हाउसिंग कनेक्टिंग सब कुछ टूट सकता है। तो यहाँ से मैं उसका जितने भी पुराना ग्रीस है उसको निकाल रहा हूँ। ग्रीस कैप की भी ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ग्रीस कैप ख़राब होगा तो ये कनेक्टिंग रॉड ऊपर आ जाएगा। ग्रीस कैप के अंदर एक घाटी रहता है, वो बड़ा होना चाहिए। वो कभी कभी थोड़ा थोड़ा खा जाता है, सेंटर में राउंड तरफ रहता है। ओके, ये देखिए, इसको टाइट कर लेता हूँ। ओके, यहाँ पे ये रेडी हो चुका है। तो आइडल ग्रीस में यूज किया हूँ, तो कंपलसरी ये 1-2 महीना अगर कंटिन्यू काम करोगे 2 महीना तो कंपलसरी चलेगा। फिर अगर हमरिंग का प्रॉब्लम हो रहा है फिर थोड़ा ग्रीस दे दीजिए। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे सर्विसिंग करके बताया, ये तो नॉर्मल सर्विसिंग रहता है। और सर्विसिंग कैसे किया जाता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा हैवी काम है। यहाँ पर मैं चला लेता हूँ। यहाँ पर देखिए बिल्कुल सही सलामत हमरिंग हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे ऊपर वाला कवर देंगे, ये पूरा रेडी हो चुका है। तो सर्विसिंग कैसे किया था, कंप्लीट सर्विसिंग उसके ऊपर वीडियो में ऑलरेडी बना चुका हूँ। और आगे अगर आप कमेंट करोगे तो भी मैं ट्राई करूँगा और थोड़ा अच्छा से बनाएं। तो ज़रूर कमेंट कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को। तो एक जितने भी आप देख रहे हो, आप एक ही काम करना है, सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। लाइक करने से वीडियो थोड़ा ज़्यादा प्रमोट होता है, तो ज़रूर लाइक कीजिए। अगर आपको इसके अंदर कोई जानकारी है तो ज़रूर लाइक कीजिए। आपको लग रहा है कि इसमें जानकारी थोड़ा है कि किसी को मदद करेगा तो लाइक कीजिए, उसके पास भी वीडियो को शेयर कीजिए। यहाँ पे हैंडल लगाएंगे और ये रेडी हो जाएगा। तो ये ऑलरेडी सेट कंप्लीट हो चुका है। तो लास्ट में एक ही रिक्वेस्ट है, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फ्री में होता है। अगर कोई भी स्पेयर पार्ट चाहिए तो नीचे आपको मेरे ऑनलाइन स्टोर का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके परचेस कर सकते हो। सभी स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल है, तो जाके परचेस कर सकते हो। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट भी करके बताइए।